नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है चैत्र मास में नवरात्री, राम नावमी, हर्मान जैनती कभ है? जानिये इस महिने के एक खास बरत और तिमार चैत्र महिने की सुरुवात होली से होती है हर साल चैत्र महने की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तीथी पर रंगों की हुली खेली जाती है हिंदू कलेंडर के अनुसार फालगुन साल का आखरी महिना और चैत्र पहला महिना होता है हिंदु धर्म में चैत्र महिने का विशेस महत्व है क्योंकि इसी महिने में ब्रह्मा जी ने संसार की रचना की थी चैत्र महिने में चैत्र नवरात्री, राम नावमी, पाप मोशनी, एकादसी, हन्मान, जैनति, आदी, कई बड़े ब्रत और त्योवार आते हैं आए जानते हैं चैत्र के ब्रत्योवार की डेट और पुरी लिस्ट आठ मार्च बुद्वार को हुली हुली का देहन के अगले दिन रंगों की हुली खेली जाती है ये पर्व उस्सा, उमंग और रंग का है नो मार्च गुरुवार भाईदूज, साल में दो बार भाईदूज मनाई जाती है एक कार्तिक में और दूसरी चेत महिने में इस दिन बहन अपने भाई को तिलग कर उसकी लंबी उम्र की कामना करती है ग्यारा मार्च सनिवार भाल चंद्र संकस्टी चतूर्थी बारा मार्च रविवार रंग पंचमी रंग पंचमी को देव पंचमी भी कहा जाता है कहते हैं कि इस दिन देवी देवता होली खेलने धरती पर आते हैं पंद्रा मार्च बुद्वार मीन संकरानती खरमा सुरू बासेडा अश्टमी ति थी तप्तमी और अश्टमी के दिन सितला मता की पूजा की जाती है इस दिन ठंडा होजन खाने की परंपरा है 18 मार्च सनिवार पाप मोचनी एकादसी अपने नाम के नुसार ये एकादसी व्रती को पापों से मुक्ष को प्राथ होता है 19 मार्च रभिवार प्रदोस ब्रत कृष्ट 20 मार्च सोंबार मासिक सिवरात्री 21 मार्च मंगलवार चैत्र अमावस्या 22 मार्च बुद्वार चैत्र नवरात्री हिंदू नवर सुरू गुड़ी पढ़वा जुलेलाल जैन्ती चैत्र नवरात्री का हिंडू धरम में विसेश महत्व है ये नो दिनों तक सकती साधना के लिए समल्पित होते हैं 24 मार्च सुक्रवार गणगोर मस्य जैनती गोरी पुजा 25 मार्च सनिवार विनायकी चतुर्ती लक्ष्मी पंचमी 27 मार्च सोमबार यमना चट 29 मार्च बुधवार चैत्र नवरात्री अश्टमी 30 मार्च गुरुवार राम नौमी 31 मार्च सुक्रवार चैत्र नवरात्री की चैत्र नावरात्री समाप्त 1 अपरेल सनिवार कामदा एक आदसी 3 अपरेल सोमबार प्रदोस परत 5 अपरेल बुदवार चैत्र पुर्णीमा 6 अपरेल गुरुवार हनमान जैन्ती तो दोस्तो इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक से और वा सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद